यूपी के सहारनपुर के गंगोह के एक गांव से सनसनी से खबर सामने आई थी। भाजपा नेता ने अपनी पत्नी और 3 बच्चों के सिर में गोली मार दी थी और गोली लगने से 3 बच्चों की मौत हो गई थी। पत्नी की हालत गंभीर बनी हुई थी। उत्तर प्रदेश के सहारनपुर जिले के गंगोह के सांगा टेढ़ा गांव में दिल दहला देने वाली वारदात हुई थी। भाजपा नेता योगेश रोहिल्ला ने अपनी पत्नी और 3 बच्चे के सिर में लाइसेंसी पिस्तौल सटाकर गोली मार दी थी। इसमें श्रद्धा का एज 8 साल था, देवांश 7 साल का और दिव्यांश 4 साल की मौत हो गई, जबकि पत्नी नेहा 32 साल की थी और मेडिकल कॉलेज में जिंदगी और मौत के बीच जूझ रही थी। योगेश ने खुद फोन करके पुलिस को वारदात की सूचना दी। पुलिस ने घर पर पहुंचकर उसे गिरफ्तार किया और अभी तक जांच में सामने आया है कि आरोपी को अपनी पत्नी के चरित्र पर शक था, जिसके चलते इस जघन्य वारदात को अंजाम दिया। योगेश रोहिल्ला भाजपा में जिला कार्य समिति का सदस्य है। दोपहर करीब 1:30 बजे योगेश बाहर से आया और घर में जाकर कमरे का दरवाज़ा बंद कर लिया। करीब 2 बजे कमरे में से एक के बाद एक कई गोलियां की आवाज़ सुनाई दी और इस पर उसी मकान के दूसरे हिस्से में रहने वाली योगेश के चाची मीना अन्य परिजनों ने दरवाज़ा खटखटाया। योगेश ने दरवाज़ा खोला और तेज आवाज़ में कहा कि मैंने पत्नी और 3 बच्चों को गोली मार दी है। ये सुनते ही परिजन हैरान रह गए। उसने अंदर जाकर देखा तो वहाँ चारों खून से लथपथ हालत में पड़े थे। श्रद्धा की मौत हो चुकी थी, जबकि पत्नी और अन्य दोनों बच्चे तड़प रहे थे। सभी के सिर में गोली मारी थी और इसी दौरान आरोपी ने एसएसपी, सीओ और कोतवाल को भी फोन कर कर कहा कि मैंने परिवार को मार दिया है और मैं खुद को भी गोली मार लूँगा, जल्दी आइए। मैं खुद को भी गोली मार लूँगा, जल्दी आइए। पता चलते ही एसएसपी रोहित सिंह जदवान और एसएसपी देहान सारन जैन समेत अन्य अधिकारी मौके पर पहुंचे और पुलिस ने आरोपी को मौके पर ही पकड़ लिया। लाइसेंसी पिस्तौल को भी जब्त किया और घायलों को जिस अस्पताल में लाया गया जहां दिव्यांश और देवांश की मौत हो गई थी, नेहा को मेडिकल कॉलेज रेफर किया गया। और आरोपी ने कहा कि तीनों बच्चे अपनी मम्मी की तरफदारी करते थे। जब भी हम लोगों के बीच में झगड़ा होता था, बच्चे कहते थे कि पापा आप गलत हो, मम्मी सही है, और इसी वजह से उसने भी गोली मार दी। चेहरे पे सिकन तक नहीं है। पुलिस ने आरोपी को पकड़ा, उसके चेहरे पर कोई सिकन नहीं थी। जांच में पता चला कि योगेश मानसिक तनाव से गुजर रहा था और पुलिस के मुताबिक योगेश ने पिस्तौल का लाइसेंस 2013 में लिया था। वो 2 माह से पत्नी से परेशान कर रहा था। गांव में योगेश ने बड़े नेताओं जैसा रौब ठाट रखा था। वो भाजपा जिला अध्यक्ष रह चुका था। उसे कई बार पार्टी से निष्कासित भी किया गया था और पुलिस पूछताछ में हत्यारोपी योगेश ने बताया कि उसे छोटे बेटे दिव्यांश को लेकर भी शक था कि वो उसका नहीं है, इसीलिए वो डीएनए टेस्ट कराना चाहता था और इसे लेकर भी कई बार पत्नी के साथ बहस हुई। आरोपी ने ये भी बताया कि उसे डर था कि पत्नी उसे जहर देकर मार सकती है, इसीलिए उसने पहले ही ये कदम उठा लिया। हालांकि पति और 3 बच्चे को गोली मारने के बाद हत्यारोपी योगेश के चेहरे पर किसी तरह की सिकन नहीं थी। चेहरा देखकर ऐसा लग रहा था कि उसने कुछ किया ही नहीं है। अब पुलिस उसे गिरफ्तार करके थाने लेकर पहुंची। जब वो जाकर गुमसुम बैठ गया, पुलिसकर्मी से बोला कि गलत तो हो गया है। देर रात तक पुलिस जांच में सामने आया कि आरोपी ने अपनी पत्नी नेहा के सिर में ऊपर की तरफ से गोली मारी थी, जो उसके कान के पास से निकल गई। आशंका है कि गोली उस समय मारी गई थी जब पत्नी नीचे बैठी हो और आरोपी खड़ा हो। ये भी आशंका जताई जा रही थी कि नेहा आरोपी के पैर पकड़कर गुहार लगा रही थी, तभी आरोपी ने गोली मारकर हत्या कर दी। हालांकि इस बिंदु पर पुलिस जांच कर रही है। इसके अलावा 3 बच्चों को कनपटी में गोली मारी गई। ये भी सामने आया कि आरोपी ने पत्नी और दोनों बेटों को बाहर के कमरे में गोली मारी और बेटी कमरे की चौखट पर खड़ी हुई थी। और किराना निवासी रंजिश के तहरीर पर गंगोह पुलिस ने हत्यारोपी जीजा योगेश के खिलाफ केस दर्ज कर लिया।
भाई रंजीत का कहना है कि जीजा ने मेरी बहन के सिर में गोली मारी, इसके साथ ही बहन के बच्चों को भी गोली मार के मौत के घाट उतार दिया। रजनीश ने पुलिस से सख्त कार्रवाई की मांग की और फिर उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा। और योगेश रोहिला ने खुद कबूला कि उसने अपने तीनों बच्चों और बीवी को मारा है और एक बीवी के शक की वजह से उसने अपने तीनों बच्चों को गोली मार दी।